Hi guys, today I'm going to teach you how to find the web element using CSS selector. So in this topic we are going to cover these topics. It's all about CSS selector. So first topic is tag and ID and tag and class. We will find tag and attribute. It's a way to find the CSS selectors, to create the CSS selector. Okay, so third one is tag, class, attribute, then substring matches. Then we will see child elements, how to find child elements and direct child, nth child, and how to use and operator, means multiple attributes, how we can use, and then CSS element locator using adjacent selectors, means just like siblings, following siblings in XPath. It's like in CSS selector with multiple attributes, means it will try to locate input tag where another input tag is present on page. The below example will select third input adjacent, just like CSS, equal to input plus input plus input. It's an input tag, then plus another input tag, or just like div tag, or plus another div tag. Let's start. First I'm going to teach you by ID. Okay, so this is a government site. Okay, so just find the some element which has ID. Okay, we can find it's a div and it has ID, which is a okay. So ID, first see the syntax. This is the syntax: ID tag name hash ID. Or one more syntax, you can just write hash and ID. Okay, see how to find it. Okay, and just say ID hash, sorry, and copy this value and paste it over here. It's a tag name, it should be tag name. So div, okay, div is a tag name, ID hash and ID value. Okay, so you can see it's fine. Okay, so it is found by ID. So you just remember the hash is used for ID. Okay, now come to the second point. Second point is tag and class, how to find the web element using class. Okay, so how we can use class in the CSS selector? Just see the syntax: tag name dot class name, or just dot class name. Okay guys, so main yahan pe kya karunga. Ab ye second element hai jiski class hai left heading. Okay, so isko hata dete class, matlab maine kya bola, class tag name dot class name. Just need to copy the class name and paste it. See, you have found that web element using class name. So this is the syntax: tag name dot attribute value, means class value. So agar class hai to dot operator use mein lenge yahan pe, aur agar id hai to hash operator. So ye css ka syntax hai. Next pe chalte hain apan. टैग एंड एट्रीब्यूट. टैग कोई सा भी टैग, एट्रीब्यूट कोई सा भी एट्रीब्यूट, मीन्स यहाँ पे क्लास के अलावा क्लास भी हो सकता है, आईडी भी हो सकती है, नेम भी हो सकता है, और प्लेस होल्डर हो सकता है, कुछ भी एट्रीब्यूट. लेट्स सी. ठीक है, तो सिंटैक्स याद रखिए, ये एक्सपाथ की तरह ही है, बस ये थोड़ा सा सिंपल है एक्सपाथ से भी. सिंटैक्स में इतना नहीं है. तो अपन देखते हैं, यहाँ पे मुझे फाइंड करना है कुछ और, फाइंड करते हैं. ये फाइंड करते हैं. ठीक है, यहाँ पे आईडी है, तो मुझे अभी सीखने के पर्पज से मैं अभी आईडी नहीं लूंगा, मैं कोई सा भी एट्रीब्यूट लूंगा. चलो स्टार्ट करते हैं अपन आईडी के साथ ही. तो सबसे पहले सिंटेक्स क्या था, टैग नेम. टैग नेम यहाँ पे क्या है, ए. तो ए, और अब यहाँ पे एट्रीब्यूट, एट्रीब्यूट का नाम मैं आईडी ले देता हूँ, इक्वल टू
आपकी जो भी आईडी थी वो अपन को यहाँ पे पास करनी है, ठीक है। तो इसकी आईडी क्या थी, ये P7APM। सो जस्ट कॉपी सिंगल कोट्स पेस्ट, और ये हो गया अपना सिंटैक्स जो कि टैग नेम है। फिर अपन ने ब्रैकेट लगाया, ब्रैकेट के अंदर एट्रीब्यूट, एट्रीब्यूट इक्वल टू सिंगल कोट्स में उसकी वैल्यू, ठीक है। तो यहाँ पे जैसे मैं अब क्लास लेता हूँ, ठीक है, तो आईडी की जगह मुझे क्या करना होगा, बस क्लास एंटर कीजिए और क्लास की वैल्यू यहाँ से कॉपी करेंगे और यहाँ पे पेस्ट कर देंगे। तो ये इसने फाइंड किया क्लास एट्रीब्यूट के थ्रू। अब कोई और यहाँ पे अपन देखते हैं क्लास, तो आप इसको चेंज कर लेना, मतलब क्लास की जगह अगर कुछ और भी आता है, प्लेस होल्डर आता है कुछ भी, फॉर एग्जांपल HREF है, तो यहाँ पर इसकी वैल्यू ज़्यादा है। तो अपन कुछ और देख लेते हैं, लेट्स सी अबाउट अस ही देखते हैं। तो यहाँ पे मैं आपको अगर एक्सपाथ फाइंड नहीं करना आता है तो पहले मेरा वीडियो देखना, वहाँ पे एक्सपाथ भी फाइंड करना सिखा रखा है मैंने। तो अगर आप अगर एक्सपाथ फाइंड करना चाहते हैं तो सी एस एस सेलेक्ट सीखना आपके लिए बहुत ही ईजी हो जाएगा। तो यहाँ पे मैं क्या करूँगा, HREF एट्रीब्यूट इसकी वैल्यू, ठीक है, इसकी वैल्यू क्या है जो कि डबल कोट्स के अंदर है, कॉपी एंड जस्ट पेस्ट। सी देयर आर टू एलिमेंट्स फॉर्म अबाउट अस, सो इट हैज सेम HREF, सेम पाथ, ओके। सो यू कैन फाइंड यूजिंग दिस वे, ओके। सो अपन ने सीख लिया टैग एंड एट्रीब्यूट को कैसे यूज में लेंगे, टैग एट्रीब्यूट इक्वल टू वैल्यू, ओके, वैल्यू सिंगल कोट्स में आएगी, ठीक है, और एट्रीब्यूट के आगे @ साइन नहीं लगेगा जो कि एक्सपाथ के अंदर लगता है, ओके। नेक्स्ट पे चलते हैं, नेक्स्ट पे क्या है, टैग क्लास एंड एट्रीब्यूट, इसका सिंटेक्स क्या होगा, टैग होगा, टैग जो कि HTML टैग होता है, डॉट क्लास, और फिर उसके अंदर भी कोई और अगर एट्रीब्यूट है तो, ठीक है। तो अपन देखते हैं इसका सिंटेक्स, सबसे पहले ऐसा एट्रीब्यूट, ऐसा कोई एलिमेंट अपन को ढूंढना पड़ेगा जिसमें क्लास दी हो और ठीक है, इस पे आप अब सिंटैक्स से चलेंगे, ठीक है। सिंटैक्स में क्या है, टैग डॉट क्लास, तो टैग में क्या है यहाँ पे, ए डॉट क्लास, क्लास मतलब क्लास की वैल्यू, तो ए डॉट इसकी वैल्यू, ठीक है, इसकी वैल्यू यहाँ पे आ गई, और बहुत सारे मल्टीपल अपन को एट्रीब्यूट मिल गए, वैल्यूज मिल गई। अब एट्रीब्यूट इक्वल टू वैल्यू, क्योंकि इस क्लास से तो मल्टीपल एलिमेंट फाइंड हो गए, तो अपन को यहाँ पे क्या करें, कोई वेब एलिमेंट या फिर एक्स्ट्रा एट्रीब्यूट, यूनिक एट्रीब्यूट अपन को यहाँ पे लेना होगा जो कि यूनिक आइडेंटिफाई कर सके। तो अब देखिए यहाँ पे अपन लेते हैं इसका एक एट्रीब्यूट HREF इक्वल टू HREF की वैल्यू, ये तरीके हैं। अगर यूनिकली आइडेंटिफाई नहीं कर पा रहे हैं अपन, तो अपन को एक्सपाथ जो है एक्सटेंड करना पड़ेगा और उसको थोड़ा सा लेंदी करके उसको फाइंड करना पड़ेगा यूनिकली। तो ये मल्टीपल वेज है एक्सपाथ, मतलब CSS फाइंड करने के, सॉरी। सो तो अपन देखें यूनिकली अपन इसको आइडेंटिफाई कर पा रहे हैं, तो अपन ने यहाँ पे क्या सिंटेक्स लगाया, टैग डॉट क्लास देन एट्रीब्यूट इक्वल टू उसकी वैल्यू। तो ये एक सिंटेक्स है CSS का। अब देखो सब स्ट्रिंग कैसे मैच करवाते हैं अपन, ठीक है। सब स्ट्रिंग मैच करवाने का सबसे पहले होता है स्टार्टिंग का, स्टार्टिंग की स्ट्रिंग अपन मैच करवाएं, और होती है लास्ट की स्ट्रिंग, और होती है बीच में से कहीं पे भी, मतलब वो या तो स्टार्टिंग भी हो सकती है या फिर एंड भी हो सकता है या फिर बीच में से, सब स्ट्रिंग वी कैन सी, ओके। सो यहाँ पे इसका सिंटेक्स देखेंगे, एट्रीब्यूट और ये सिंबल है इसका, और प्रीफिक्स ऑफ द स्ट्रिंग मीन्स स्टार्टिंग स्ट्रिंग ऑफ द स्ट्रिंग, सो एंड द एट्रीब्यूट एंड दिस इज द डॉलर साइन इक्वल टू सफिक्स ऑफ द स्ट्रिंग,
This is the end ends of ends with, and it contains matlab substring. So HTML tag attribute asterisk equal to substring. So upon the one by one. गाइस तो हम यहाँ पहले फर्स्ट लेंगे फर्स्ट स्टार्ट्स विद मतलब एट्रीब्यूट कैरेट साइन इक्वल टू प्रीफिक्स ऑफ द स्ट्रिंग तो अपन यहाँ पे स्ट्रिंग मतलब एट्रीब्यूट की वैल्यू ठीक है तो मैं यहाँ पे क्या फाइंड करें अपन कोई दूसरी साइट पे चलते हैं इस साइट पे ज़्यादा वैल्यू नहीं IRCTC की मैं साइट लेता हूँ अपन इसका फॉर्म टाइप है ठीक है तो अब देखिए मैं यहाँ पे प्लेस होल्डर छोटा है अपन इसका क्लास नेम लेते हैं ठीक है क्लास नेम आई गेस इट मस्ट बी डुप्लीकेट डॉट ब्रैकेट देन क्लास इक्वल टू So there are two elements ठीक है तो two elements आपको मिल गए अब अपन इसी पे से देखते हैं starts with वाला क्या बताया था मैंने कैरेट साइन क्लास लिखेंगे मतलब एट्रीब्यूट नेम है ये क्लास एट्रीब्यूट नेम देन कैरेट साइन इक्वल टू अब देखना अब ये starts with अगर मैं स्टार्टिंग का वर्ड हटा दूंगा तो देखो आप लास्ट में क्या हो गया जीरो हो गया मतलब ये कोई एलिमेंट फाइंड नहीं कर पा रहा है ठीक है मैं वापस उसको लगाऊंगा तो एलिमेंट क्या अब मैं पीछे से हटाता हूँ देखो पीछे हटा दूंगा तो इन्हें कोई फर्क है क्योंकि स्टार्ट वर्ड ये मैच कर रहा है स्टार्टिंग का वर्ड मैच होने की ये फाइंड कर रहा है ठीक है तो क्लास कैरेट साइन इक्वल टू क्लास का स्टार्टिंग का नेम देखो ठीक है अब एंड स्विच करते हैं ends with लिए मैंने कौन सा साइन बताया था ends with का सिंबल है डॉलर सिंबल ओके सो क्लास डॉलर और क्लास की वैल्यू ठीक है क्लास की वैल्यू देखो अब अगर मैं पीछे हटाऊंगा तो क्या होगा ये जीरो फाइंड करेगा फाइंड नहीं कर पा रहा है मैं इसको आगे से हटाने लूंगा क्योंकि हमने डॉलर साइन क्या करेगा पीछे का वर्ड लेगा मतलब ends with किससे एंड हो रहा है ठीक है मैं यहां से इसको डिलीट देखो ठीक है फाइंड कर रहा है भाई वैल्यू फाइंड कर रहा है किसने दोनों की क्लास सेम है देखो ठीक है तो ये हो गया एंड्स विद मींस एंड्स विद का सिंटैक्स आप ध्यान रखिए और स्टार्ट वर्ड स्टार्ट्स विद और एंड्स विद का टैग नेम एट्रीब्यूट एंड डॉलर तो एंड्स विद और कैरेट साइन स्टार्ट विद इक्वल टू वैल्यू ऑफ द एट्रीब्यूट ओके देन कंटेंट्स मतलब कहीं पे भी अब देखो मैं यहाँ पे अगर कंटेंट्स का सिंबल क्या था एस्ट्रिक लगाऊंगा तो देखो इसने फाइंड कर दिया अब मैं इसको पीछे से भी हटा दूंगा तब भी ये फाइंड करे ठीक है तो कंटेंट्स मतलब स्ट्रिंग अंदर ये सब होनी चाहिए लेकिन बीच से आप हटा दोगे तो ये काम नहीं करेगा अगर मैं थोड़ा सा भी इसको आगे से आऊँगा तो देखो जीरो फाइंड किया कोई एलिमेंट फाइंड नहीं करेगा तो आगे पीछे से रिमूव कर दो करना चाहो तो या फिर आगे कर दो या पीछे से कर दो लेकिन सब स्ट्रिंग प्रॉपर होनी चाहिए तब ये काम करेगा तो हैश टैग इसका सिंबल है तो आप याद रखो आप स्टार्टिंग मतलब स्टार्ट विद करने के लिए क्या करना होगा अपन को कैरेट साइन है फिर उसके बाद एंड्स विद के लिए डॉलर साइन है और कंटेंट्स मतलब स्ट्रिंग के लिए हैश टैग ठीक है अब नेक्स्ट पे चलते हैं अपन अपने हो गए सब स्ट्रिंग मैच पूरे खत्म हो गए चाइल्ड लाइन पे चलते हैं डायरेक्ट चाइल्ड मतलब इसका डायरेक्ट अब देखना देखिए स्पैन पे जाता हूँ इसको हटा देते हैं स्पैन इसकी क्लास है स्पैन एट्रीब्यूट क्लास की वैल्यू ठीक है तो स्पैन डॉट क्लास वैल्यू देखिए फ्रेंड्स अब यहाँ पे क्या इसने फाइंड नहीं करें 0x0 तो देखो क्योंकि यहाँ पे स्पेस है तो अपन एक और या तो यहाँ पे क्या करें या तो एक तरीका यह है कि इक्वल क्लास इक्वल टू
एंड सिंगल कोट्स के अंदर रखें, तो ये फाइंड करके दे रहा है। अब मुझे इतना लंबा जो करना है तो मैं क्या करूँगा, इसको हटा दूंगा, स्पान डॉट, स्पैन डॉट ये किया, और यहाँ पे स्पेस है ना, तो स्पेस को हटा के यहाँ पे आप दौड़ा दो, तो ये फिर से फाइंड करके दे रहा है, दो वैल्यू फाइंड करके दे रहा है ये। ठीक है, मुझे क्या करना है, डायरेक्ट सब चाइल्ड पे जाना है, सब चाइल्ड पे जाना, इसका सब चाइल्ड है इनपुट है, तो इनपुट पे लिख ली मैं क्या करूँगा, ठीक है, ग्रेटर देन साइन साइंस में, अब का चाइल्ड क्या है इनपुट, तो यहाँ पे मुझे क्या पड़ेगा इनपुट, तो यहाँ पे कहाँ पे चला गया, इनपुट टैग पे चला गया। ओके, अभी ये देखिए गाइस, ये दो फाइंड कर रहा है, अभी ये टॉपिक जो कवर हो गया तो उससे अपन इसका भी सॉल्यूशन निकालेंगे, ये एक फाइंड करने लग जाएगा। ठीक है, तो ये डायरेक्ट चाइल्ड पे जाने के लिए क्या करना पड़ेगा, इनपुट। अब देखो, अब ये तो हो गया डायरेक्ट चाइल्ड, अब मैं क्या करूँगा, इस स्पैन के अंदर इनपुट कहीं पे भी उसको मिल जाए, फॉर एग्जाम्पल इसका एग्जाम्पल यहाँ पे देखो, ये मैं ये वाला डिव लेता हूँ, तो ये डिव इसकी क्लास ये कॉपी करते हैं। ठीक है, तो हो इसको तो रहने दो, डिव देन क्लास जो अपन ने कॉपी की यूज कर दो, डायरेक्ट इसका जो अपन ने यहाँ पे ये लिया था ये वाला डिव, इसका नहीं ये वाला डिव नहीं था, एक कैसे हाँ ये वाला डिव ने लिया, तो जो पैन है ये डायरेक्ट चाइल्ड नहीं, इसके बीच में एक और चाइल्ड आ रहा है, तो मुझे करना है, मुझे बीच वाले चाइल्ड मतलब मुझे डायरेक्ट स्पैन पे जाना है, नहीं इनपुट पे जाना है डायरेक्ट। ठीक है, तो अपन ने ये डिव लिया है, ना ही पी जो है उसका सब टैग है, ना ही चाइल्ड है, बट करना है इनपुट चाइल्ड पे जाना है। ठीक है, डायरेक्ट चाइल्ड नहीं है इसका, डायरेक्ट चाइल्ड नहीं है, तो क्या करूंगा, इसको मैं स्पेस एंटर बस बीच स्पेस लगाऊंगा, तो ये उसके अंदर जहां पे भी उसको चाइल्ड सब चाइल्ड चाइल्ड सब चाइल्ड पे जाके जहां पे उसको इनपुट मिलेगा ये उस इनपुट को ढूंढ के देगा। ठीक है, देखिए अब मिल गया इसको इनपुट, ठीक है, वन फाइंड कर रहा है वाली क्लास जो है अपनी, ये वाली क्लास यूनिक है, इसलिए अपन ये फ्रॉम वाला जो टेक्स्ट बॉक्स ये अपन हो गया है फाइंड हो गया। ठीक है, तो अपन ने क्या कवर कर लिया, एक तो डायरेक्ट चाइल्ड कर लिया, पेंट ग्रेटर देन चाइल्ड, ठीक है, सब चाइल्ड अपन ने कर लिया, सब चाइल्ड लोकेटर मतलब एट्रीब्यूट टैग नेम स्पेस सेकंड टैग नेम, जस्ट आपको क्या करना है स्पेस देना है, तो ये सब चाइल्ड पे चला जाएगा जहां पे भी उसको चाइल्ड मिलेगा। ठीक, तो अगर मैं यहाँ पे ग्रेटर देन लगाऊं तो मुझे क्या करना पड़ेगा, फर्स्ट यहाँ पे पी और जो टैग है ये यहाँ पे लिखना होगा, गलत जगह पे पेस्ट कर दिया मैंने। ठीक है, अब यहाँ स्पैन आप लगाना होगा, अब इनपुट पे गया। ठीक है, तो मुझे इसको रिमूव करना है, हटा दें डायरेक्ट और इस पे लगा दें, तो डायरेक्ट इनपुट गया। ओके गाइस, सो अपन ने ये वाला कवर कर लिया, अब nth चाइल्ड, ठीक है, अब देखो nth चाइल्ड और फर्स्ट चाइल्ड और सेकंड चाइल्ड में आपको बता दूं, अब देखो स्पैन इतने चाइल्ड है, डिव अपन ने फाइंड किया इसके, लेकिन अपन को एक सब ढूंढना होगा जिसके मल्टीपल चाइल्ड्स हो। ठीक है, तो अपन यहाँ पे देखते हैं, ओके, इनके मल्टीपल चाइल्ड्स, तो यूएल है लिस्ट है, इसकी क्लास है, फर्स्ट फाइंड कर लेते। ठीक है, सबसे पहले क्या कर लूँ, टैग नेम यूएल डॉट मैन हो गया, एंड के बाद एल आई, अब देख अब मैं क्या करूँगा एल आई, बट यहाँ पे मल्टीपल एल आई चाहिए, मतलब फर्स्ट एल आई चाहिए, तो फर्स्ट एल आई के लिए क्या करूँगा, कॉलन फर्स्ट हाइफन चाइल्ड,
पहले स्पेलिंग लेते हैं, फर्स्ट हाइफन हाइफन चाइल्ड। सो देखो यहाँ पे दो आ गए क्योंकि ये इसका भी और जो दो एलिमेंट मिले थे उसका भी। देखो इस वाले में फर्स्ट चाइल्ड इसने ढूंढ के दिया और इस वाले एलिमेंट का भी इसने चाइल्ड ढूंढ के दिया। ठीक है गाइस, तो फर्स्ट चाइल्ड दोनों का फर्स्ट चाइल्ड इसने दिया क्योंकि मेन्यू जो है वो दो एलिमेंट है, जास मेन्यू है वो अपने पास एलिमेंट है, इसलिए इसने इन दोनों का फर्स्ट चाइल्ड ढूंढ के दे दिया। देखो लास्ट चाइल्ड के लिए मैं क्या करूँगा, लास्ट चाइल्ड लिख दूंगा लास्ट। ओके तो इन दोनों का लास्ट चाइल्ड देखो यहाँ पे आपको दिख रहा है, लिख के बाद में कोई भी अलाइन लास्ट चाइल्ड दोनों चाइल्ड ये ढूंढ के देगा। ठीक है, अब आप लोग निकले आइडेंटिफाई नहीं कर पा रहा है तो अपन इसको करने के लिए यूनिकली आइडेंटिफाई करते हैं, लेकिन फिर वो लेंथ जाएगा। ये मैं थोड़ा सा इसको अभी लेंथ नहीं कर रहा, यूनिकली कुछ इसका कोई है यूनिक आइडेंटिफायर यूआई का इसकी क्लास में है, लेकिन इसमें अपने पास यूनिक आइडेंटिफाई करने के लिए क्या है इसलिए। अब अपन ने जो किया था वो पहले जो ने सीखा है वो यहाँ पे इम्प्लीमेंट करेंगे। ठीक है, मेन्यू तो इसकी तो क्लास हो गई UL। अब देखो क्लास इक्वल टू मेन। अब क्या है, जैसे अपन एक्सपाथ के अंदर तो एंड ऑपरेटर यूज कर लेते हैं। अब यहाँ पे मुझे क्या करना है, मैंने पहले वाला सिंटैक्स पता आपको कि UL डॉट डॉट क्लास। अब मुझे इधर यूज में लेना है एट्रीब्यूट के लिए क्या करना पड़ेगा, मुझे स्टाइल एट्रीब्यूट। स्टाइल एट्रीब्यूट क्या, मुझे ऑनली लास्ट का लेना है, तो लास्ट की क्या था डॉलर इक्वल टू लास्ट में सेंटर कर दें, सेंटर रन। ठीक है गाइस, देखो यू आइडेंटिफाई हो गया अपन लास्ट चाइल्ड, इसका लास्ट चाइल्ड मिला। लास्ट चाइल्ड क्या है इसका मोर, यहाँ पे वेबसाइट पे मोर हाईलाइट हो रहा है। वैसे फर्स्ट चाइल्ड पे चलते हैं, फर्स्ट चाइल्ड देखो हाईलाइट हो रहा है, फर्स्ट चाइल्ड होम जो है फर्स्ट चाइल्ड। ठीक है, तो लास्ट चाइल्ड फर्स्ट चाइल्ड देखा, अब चाइल्ड मुझे क्या करना है, मुझे जाना है ट्रेन है, ट्रेन कौन सा चाइल्ड है फर्स्ट सेकंड, सेकंड चाइल्ड है, सेकंड चाइल्ड के लिए मैं क्या करूँगा यहाँ पे इसका सिंटेक्स देखो क्या है कि nth चाइल्ड का nth ऑफ टाइप यहाँ पे जिस नंबर के चाइल्ड पे जाना है लिखना है अपन को एन हाइफन ऑफ टाइप कौन से चाइल्ड पे थर्ड चाइल्ड। ठीक है, देखो यूनिक आइडेंटिफाई हो गया टेन क्योंकि वो थर्ड चाइल्ड, वैसे फोर्थ तो फोर्थ हो गया, अब तो हो गया फ्लैट पे सिक्स हो गया। ठीक है, ऐसे ही चाइल्ड उनको फाइंड अपन यहाँ पे कर सकते एंथ चाइल्ड। ठीक है, तो मैंने बता दिया आपको फर्स्ट चाइल्ड कैसे फाइंड करते हैं, लास्ट चाइल्ड और एंड चाइल्ड। ठीक है, उसके बाद यूज एंड ऑपरेटर मल्टीपल एट्रीब्यूट कैसे सीखने लगे, ये आपको मैं अभी बताने वाला था कि जैसे अपन एंड ऑपरेटर यूज में लेते हैं एक्स पाथ के अंदर, लेकिन यहाँ मुझे जैसे मल्टीपल एट्रीब्यूट लेना, मल्टीपल जैसे मुझे क्लास भी लेना और सैंपल लेना, तो एक तो ये था है कि यूएल डॉट क्लास अंदर एट्रीब्यूट इक्वल एंटर। अब मुझे क्या करना है, दो एट्रीब्यूट यूज में लेना, तो यूएल क्लास इक्वल टू मेन्यू कॉलम। ठीक है, देखो एक एट्रीब्यूट लिया, फिर एट्रीब्यूट लिया इसका सिंटैक्स को आप ध्यान से, टैब एट्रीब्यूट वन इक्वल टू वैल्यू देन ब्रैकेट ब्रैकेट स्टार्ट एट्रीब्यूट टू इक्वल टू वैल्यू, वैल्यू हमेशा सिंक के अंदर आई। ऐसे अपन सी एस एस सेलेक्टर फाइंड कर लेंगे इसका यूनिकली आइडेंटिफाई हो रहा है। ठीक है गाइस, तो आपने ये वाला भी कवर कर लिया। अब देखो सी एस एस एलिमेंट
डॉक्टर यूजिंग एडजेसेंट सिलेक्टर। अब देखो जैसे फॉलो सिबलिंग्स जो होता है वहाँ पे, अब यहाँ पे वो कैसे करता है, मुझे यूएल है, यूएल के इस वाले एलआई को छोड़ इस वाले एलआई पे जाना है, लेकिन मुझे इतना लेंथी सिंटैक्स नहीं चाहिए, मुझे सिंपल सा सेंटेंस चाहिए। तो मैं क्या करूँगा, एलआई ठीक है, मुझे इसके बाद वाला एलआई चाहिए, उसके बाद वाले एलआई जाने के लिए मैं क्या करूँगा, यहाँ पे पहले तो मैं करता हूँ फर्स्ट चेक, पहले इसको फिर से अपने प्रायोरिटाइज करते हैं, स्टाइल अपनी किया था और डॉट क्लास। अब देखो फर्स्ट, पहले तो फर्स्ट एलआई ढूंढना है इसका, अपन फर्स्ट एलआई कैसे ढूंढेंगे, सेकंड पे जाने के लिए पहले फर्स्ट पड़ेगा, फर्स्ट को ढूंढने के लिए अपने क्या सीखा, फर्स्ट चाइल्ड हो गया। अब मुझे क्या करना है, इसके सिबलिंग आना, इसका सिबलिंग क्या है, एलआई नीचे वाला, तो देखो मैं प्लस ऑपरेटर यूज दूंगा और एलआई कर दूंगा, आया उस नीचे वाला, देखो हटाऊंगा तो ऊपर वाले पे हाईलाइट हो रहा है ऊपर वाला, अब उसके नीचे वाले पे चाहिए मुझे, तो मैं क्या करूँगा प्लस ऑपरेटर यूज, प्लस ऑपरेटर में लूंगा और एलआई, ये वाला टैग नेम यहाँ पे इनपुट कर, यहाँ पे एंटर, ठीक है। तो ये हो गया सिबलिंग्स फाइंडिंग का तरीका सीएसएस के अंदर, ठीक है। तो आपने फाइंड लिया, सारे टॉपिक तो वैसे कवर हैं, लेकिन फिर अपन थोड़ी प्रैक्टिस कर लें, जैसे फॉर एग्जांपल कुछ और टिपिकल से अपन फाइंड कर लेते हैं, पीएनआर स्टेटस देख लेते हैं कैसे फाइंड होगा, ठीक है। पीएनआर स्टेटस बटन, सर्च बटन आई गेस इसकी क्लास यूनिक होगी, अब देखो सर्च बटन के लिए डॉट, क्लास के लिए डॉट, क्लास वैल्यू देखो 1 2 3 4 5 एलिमेंट आ गए, कि क्लास के आपकी सेम है, अपना वाला कौन सा है देखो, फाइंड ये वाला, ये तो यूनिट में क्या करूँगा, इसके ऊपर देखूँगा, ऊपर वाले की एरिया लेबल देखूँगा इसका, पीएनआर स्टेटस ओपन न्यू विंडो ओके, तो मैं एंगल टैग है, तो अब देखो अब ना इसका ये फाइंड किया, तो ये क्या लेबल, तो मुझे क्या लिखना पड़ेगा, एल ए ओके, तो ये दो आइडेंटिफाई हो गए, उसके एंगल टैग पे ऊपर वाली क्लास लेता हूँ, अगर ये आइडेंटिफाई होती है तो ठीक। तो देखो और इसका ये लेबल एट्रीब्यूट ला है, तो एट्रीब्यूट को यहाँ पेस्ट करेंगे इक्वल उस एट्रीब्यूट वैल्यू, तो एट्रीब्यूट लिख गया, कॉपी करो पीएनआर स्टेटस और यहाँ पेस्ट करो, ठीक है। अब इसके चाइल्ड निकले क्या था, आ गया देन, तो यूनिक आइडेंटिफाई गया हुआ। तो जितने भी मैंने प्रैक्टिस करवाई हो उसको आप एक कोई सी भी एक साइट तो कर लीजिए और सारे एग्जांपल वन बाय वन सारे एलिमेंट फाइंड करने की कोशिश कीजिए, अगर आपको कोई एलिमेंट फाइंड नहीं कर पा रहे हैं तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, मैं उसका सॉल्यूशन आपको बताऊंगा। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक करें और सब्सक्राइब करें, थैंक यू फॉर वॉचिंग, जय हिंद जय भारत।